Identification of the amino acid using the paper chromatography. Chromatography, as we discussed, that chromatography is the drawing, literally meaning of the chromatography is the writing with colors. The paper chromatography is the technique in which we get the color spot of the substances which need to be separated by means of certain phenomena. Paper chromatography is basically a technique used for the separation and identification using the paper in the form of filter paper, and the position of the amino acid on the filter paper can be detected by using the special type of spraying, that is ninhydrin, which react with amino acids and it yield the highly colored product which are of purple color. Paper chromatography is basically a partition chromatography that partition the substances between two liquid phases. One is the paper containing the water trapped, and the second one is the filter paper. Second one is the mobile phase which run over the filter paper. The different amino acid moves at the different rate on the filter paper, because they have the differences in their chemical structure. This is a physical method, and this method will not lead any chemical change in the molecule, that is amino acid, which we will separate in this experiment. However, the R chain of the amino acid is responsible for differences in their solubility in different solvents. Whenever R chain is increased, it increases its non-polar side. And when the amino acid and number of amine group or number of carboxyl group are increased, then they will increase the polarity. For example, phenylalanine is more non-polar as compared to adenine and glycine. Glycine and alanine, they are neutral one, and they have the different flow rate on the filter paper with respect to the mobile phase. For the separation, we need to measure the RF value on the filter paper. This RF, what is the RF value? RF value is the relative distance traveled by the substances need to be separated. As in this case, we want to separate the amino acid. The separation of the amino acid depends upon their two abilities. Number one is the adsorption, and number second is the solubility. If the amino acid has tendency to adsorb on the surface of the water, it will retain along with the stationary phase, and its retention factor will be less. If the amino acid has the affinity towards the mobile phase, then it will travel along with the mobile phase, and it has more RF value. RF value is the ratio of the distance traveled by the spot divided by the distance traveled by the solvent, and this is the distance up to the solvent front. RF value is always less than the 1. And it is basically depend upon the temperature as well as humidity. If it is performed in open area and high temperature area, then it will lead to the decreased RF value. Now look into this picture. This is a filter paper which have a straight line at the startup, and this dot is represent the sample insertion point having the mixture of all three amino acids. This is the ascending paper chromatography. And then when we dip in the solvent will move in the upward direction, and it reaches up to the top. When it reaches up to the top, we will remove the solvent from the bottom so that further distribution of the solvent will not done, which will not be performed. At the end, we, then after apparatus we needed are capillary tube chromatographic
paper, beaker, ovens, petri dishes, solvent of the required concentration which are uniformly mixed in the given ratio. After the preparation of solvent, we will start the procedure. We have the solution of the mixture of the amino acids in a separate beaker. What we will do, we will draw a small circle in the center of the filter paper. Right? Then we have to write the first letter. Then we have at the center of the filter paper, we draw a circular line, and at this circular line we draw, we mark three spots of the standard A for alanine, P for phenylalanine, and G for glycine. At these spots we will insert the pure amino acid as a standard, while for the mixture we mark M letter on the fourth point. आप इस तरह समझ सकते हैं कि हम एक फिल्टर पेपर ले रहे हैं, उस फिल्टर पेपर पे हमने क्या करना है कि बिल्कुल सेंटर के ऊपर आकर हमने एक सर्कल बनाना है और सर्कल पे चार डॉट्स लगाने हैं। इन चार डॉट्स के अंदर हमने तीन डॉट्स जो हैं वो स्टैंडर्ड के लगाने हैं, और उसमें पहला स्टैंडर्ड है एलिलीन का, दूसरा है फिनाइल एलिलीन का, और तीसरा है ग्लाइसिन का। तो इनको हमने उनके जो फर्स्ट अल्फाबेटिक लेटर्स हैं वहाँ वो यूज करने हैं, और ए फॉर एलिलीन वो हमने पेंसिल से मार्क कर दे रहे हैं, और उनका जब हम सैंपल इंसर्ट करेंगे देन वी हैव टू ड्रा इट। जब हमने उनको ड्राई कर लिया देन हम एक पेट्री डिश लेंगे, उसमें हमने अपने रिक्वायर्ड सॉल्वेंट जो है वो उसमें प्लेस कर दिया है। एक हम फिल्टर पेपर की 1 इंच की एक विक बनाएंगे, बिल्कुल छोटी सी, बिल्कुल बारीक डंडी, बहुत ही बारीक स्टेम की तरह वो विक होगी, जो कि उस पेट्री डिश के सेंटर में रखेंगे, और जो फिल्टर पेपर है उसके ऊपर वो हम प्लेस करेंगे इस तरह के फिल्टर पेपर सॉल्वेंट के अंदर डिप ना हो बल्कि सॉल्वेंट से ऊपर स्ट्रेट रहे, ठीक है। अब क्या होगा कि जो सॉल्वेंट है वो नीचे फिल्टर पेपर से पास होता हुआ उस विक से क्रॉस होगा, और इस विक को क्रॉस करता हुआ उन चारों स्पॉट को टच करेगा, यानी एलेनिन, फिनाइल एलेनिन, ग्लाइसिन के स्पॉट को टच करेगा और मिक्सचर के स्पॉट को भी टच करेगा, और जब वो टच करेगा देन वो एक फ्लो रेट के हिसाब से कैपिलरी एक्शन के जरिए वो मूव करने लगेगा, और पूरे फिल्टर पेपर पे आहिस्ता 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 हमें पूरा फिल्टर पेपर वेट होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। अनलेस एंड अनटिल कि वो फिल्टर पेपर के बिल्कुल आखिर किनारे पे पहुंच जाएगा। हम यहाँ पे रेडियल पैटर्न को फॉलो करेंगे। फोर टाइप की हमने पेपर क्रोमेटोग्राफी लास्ट वीडियो में डिस्कस की है, तो उसमें हम रेडियल टाइप की पेपर क्रोमेटोग्राफी यूज करेंगे, और जब वो अपने सॉल्वेंट फ्रंट पे पहुंच जाएगा देन वी विल स्टॉप इट। अच्छा, ड्यूरिंग दिस प्रोसीजर हम ये करेंगे कि फिल्टर पेपर जो हमारी पूरी पेट्री डिश है उसको हम कवर रखेंगे और उसको एक नॉर्मल एनवायरनमेंट में जो है वो पेस्ट करेंगे। जब ये सब कुछ हो जाएगा तो हम क्या करेंगे कि फिर हम उस फिल्टर पेपर को रिमूव करेंगे, एंड देन वी विल ड्राई द फिल्टर पेपर एंड बाय मीन्स ऑफ एयर और बाय मीन्स ऑफ फैन वी विल ड्राई फर्स्ट। देन वॉट वी विल डू, वी विल फिल द सॉल्वेंट सिस्टम, देन वी रिमूव द फिल्टर पेपर फ्रॉम द पेट्री डिश। हम पेट्री डिश में से फिल्टर पेपर को निकाल लेंगे, उसको ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद हम क्या करेंगे कि वी विल स्प्रे द निन हाइड्रिन स्प्रे ऑन द फिल्टर पेपर। पूरे फिल्टर पेपर पे हम एक स्प्रे बॉटल में हमें निन हाइड्रिन रखा हुआ मिल जाएगा, इथेनॉल एक सोल्यूशन है ये, उस पर हम स्पॉट्स पे स्प्रे कर देंगे हल्के से। उसके बाद हम उसको ओवन में जो है वो एक्टिवेट करेंगे और ओवन में रख के फिर हम निकाल लेंगे। जब हम उसको ओवन में रख के निकालेंगे तो फिर वी विल ऑब्जर्व द कलर्ड पर्पल स्पॉट्स। वो जो कलर्ड पर्पल स्पॉट्स हैं हम उसको फिल्टर पेपर पे हम वहाँ पेंसिल की मदद से उसको हम मार्क कर लेंगे, चारों पॉइंट्स को हम फिल्टर पेपर की मदद से मार्क कर लेंगे। एलिनिन, फिनाइल एलिनिन और ग्लाइसिन पे हमें सिंगल स्पॉट मिलेगा, लेकिन जो मिक्सचर वाला पॉइंट है उसमें हमें ऐसा लगेगा कि कई स्पॉट्स मिले, ठीक है। जो कई स्पॉट्स मिले हैं तो हम हर एक का अलग अलग डिस्टेंस इंचेस में मेजर करेंगे। जब हम उनके इंचेस में डिस्टेंस मेजर करेंगे देन वी हैव टू कैलकुलेट द रिलेटिव फ्रंट और आरएफ वैल्यू और रिटार्डेशन वैल्यू ऑफ ईच अमीनो एसिड, एंड दिस रिटार्डेशन वैल्यू शुड बी कंपेयर विद द स्टैंडर्ड।
क्या करेंगे हम, हर हमारे पास एलिनिन की फॉर एग्जांपल 3 सेंटीमीटर 3 इंचेस जो है हमारे 3 सेंटीमीटर होगा बेटा, 3 सेंटीमीटर फॉर एग्जांपल एलिनिन के केस में 1.7 हमारे पास सेंटीमीटर आ रही है, 1.7 सेंटीमीटर स्टैंडर्ड की आ रही है और टोटल सॉल्वेंट फ्रंट फॉर एग्जांपल हमारे पास 3.3 है, तो हम उसका रिटेंशन फैक्टर निकाल लेंगे जो कि हम कैलकुलेट करेंगे तो वो आएगा 0.51। इसी तरह हम ग्लाइसिन का रिटेंशन फैक्टर कैलकुलेट करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर उसका डिस्टेंस आ रहा है 1.6 फ्रॉम द सेंटर, यानी जो सॉल्यूट ने डिस्टेंस ट्रैवल किया है वो 1.6 सेंटीमीटर आ रहा है और जो सॉल्वेंट फ्रंट हमने मेजर किया स्केल से वो 3.3 सेंटीमीटर आ रहा है, तो 1.6 को फिर हम 3.3 से डिवाइड करके ग्लाइसिन का आर आर वैल्यू निकाल लेंगे, दैट इज 0.48। देन हम फिनाइल एलिनिन का आर एफ वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, फिनाइल एलिनिन का जब आर एफ वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो हम क्या करेंगे कि वी विल मेजर द डिस्टेंस ऑफ द फिनाइल एलिनिन मॉलिक्यूल ट्रैवल डिवाइडेड बाय द सॉल्वेंट फ्रंट, तो फिनाइल एलिनिन का डिस्टेंस जो है वो उसमें इट इज मोर सॉल्युबल इन पोलर सॉल्वेंट, इसका सबसे ज़्यादा होगा, तो ये क्या करेगी इसकी ट्रैवलिंग मोबाइल फेस के साथ इसकी एफिनिटी बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसके अंदर फिनाइल एरोमेटिक रिंग मौजूद है और वो एरोमेटिक रिंग की वजह से ये आगे की तरफ ट्रैवल करेगा, तो इसका जो रिटेंशन फैक्टर आएगा वो तकरीबन अबाउट 0.8 आएगा पॉइंट। अब हम क्या करेंगे कि हम जो हमारा गिवन मिक्सचर था हम उसके स्पॉट्स चेक करेंगे, तो जिस रिटेंशन फैक्टर अब हम क्या कंपेयर करेंगे, फॉर एग्जांपल अब हम देख रहे हैं कि जो मिक्सचर है उसमें दो स्पॉट सेपरेट हुए हैं, एक स्पॉट जो है वो 1.5 सेंटीमीटर पे आया है और दूसरा जो है वो 2.6 पे आया है, तो जो 1.5 पे आया है तो हम उसको उसी से डिवाइड करेंगे 3.3 से, तो जो आर एफ वैल्यू आएगी वो मोर और लेस 0.4 के अराउंड आएगी, तो ये ग्लाइसिन से सिमिलर आ रही है, और इसी तरह स्पॉट नंबर 2 का अगर हम कैलकुलेट करें तो वो 2.6 आ रहा है और उसका जो सॉल्वेंट आ रहा है वो सॉल्वेंट फ्रंट हम मेजर करेंगे कि वहाँ तक कितना सॉल्वेंट फ्रंट है, तो उसको अगर हम 3.3 से डिवाइड करेंगे तो ये नियर आ रहा है फिनाइल एलिनिन के। इस पर जब हम आर एफ वैल्यू को कंपेयर करेंगे उनकी स्टैंडर्ड से तो उससे हमें पता चलेगा कि कौन सा अमाइनो एसिड मौजूद है, इसलिए इस वक्त मुझे ये लग रहा है कि अगर हमारे अमाइनो एसिड के अंदर जो आर एफ वैल्यू लाई हैं वो आर एफ वैल्यूज ग्लाइसिन और फिनाइल एलिनिन से मिलती जुलती हैं, इसलिए हम ये कह सकते हैं ये कह सकते हैं कि ये दो स्पॉट मिक्सचर में मौजूद थे, ये जो थे ये फिनाइल एलिनिन और एलिनिन के थे। आपको इस तरह मैनुअल में काम करना है, यू हैव टू कंप्लीट योर वर्क, लास्ट में आपको इस तरह का क्रोमेटोग्राम मिलेगा, यू कैन सी दैट इन दिस क्रोमेटोग्राम देयर आर 4 प्रोमिनेंट स्पॉट्स, द स्पॉट ऑफ द ग्लाइसिन एंड एलेनिन इज वेरी स्मॉल व्हाइल स्पॉट ऑफ द फिनाइल एलेनिन एंड मिक्सचर इज मोर लेस बिगर ग्रेट बिगर एज कम्पेयर टू द अदर वन फिनाइल एलिनिन। अच्छा यहाँ पे ये प्रीवियस की मैंने पिक्चर डाली है जो प्रीवियस स्टूडेंट्स ने परफॉर्म किया था, उसमें सैम्पल इंसर्शन का वॉल्यूम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यू विल यूज कैपिलरी ट्यूब एंड यू विल टच द फिल्टर पेपर, बाय टचिंग यू विल एडमिनिस्टर यू विल इंजेक्ट द सैम्पल इन ऑन द फिल्टर पेपर, फिल्टर पेपर को टच करने से ही जो है वो उसमें सैम्पल चला जाएगा, अगर आपने कैपिलरी को बहुत ज़्यादा देर रखा है टच किया है ज़्यादा तो फिर ज़्यादा सैंपल इंट्रोड्यूस हो जाएगा, जैसे कि इसमें क्रोमेटोग्राम में लग रहा है कि मिक्सचर और फिनाइल एलिनिन के केस में ज़्यादा सैंपल जो है वो इंजेक्ट हो गया है, जो भी उसका सर्कल बनेगा हमने उसके मिड को मार्क करना है, मिड से लेके मिड तक का डिस्टेंस आपने जो है वो मेजर करना है, इस केस में बहुत बड़ा सर्कल था, यूजुअली जितना सर्कल फिनाइल एलिनिन और ग्लाइसिन का है नॉर्मली उतना ही सर्कल आता है, तो आप क्या करेंगे यू विल कैलकुलेट द आर एफ वैल्यू और इस तरह आपने अपने मैनुअल में हर एक की आर एफ वैल्यू करनी है, आर एफ वैल्यू में फॉर एग्जांपल आपने 3 स्टैंडर्ड की आर एफ वैल्यू अलग कैलकुलेट करनी है एंड देन यू हैव टू कैलकुलेट द आर एफ वैल्यू ऑफ द स्पॉट, जिस स्पॉट के साथ भी आर एफ वैल्यू सिमिलर होगी मैच करेगी उसी स्पॉट के साथ आपने वो क्लेम करना है, जस्ट लाइक दैट कि जो प्रीवियस मैंने मैनुअल्स में यूज़ किए तस्वीरें उसमें जो स्पॉट का की आर एफ वैल्यू है वो सिमिलर है फिनाइल एलिनिन और एलिनिन से, बट तीनों में से कोई सा भी हो सकता है एट अ टाइम एग्जाम के अंदर, या तो फिनाइल एलिनिन एलिनिन को मिक्स करते हैं एलिनिन ग्लाइसिन को मिक्स करते हैं या ग्लाइसिन और एलिनिन को मिक्स करते हैं, तीनों चांसेस हैं कि तीनों में से दो को हम सेलेक्ट करके दो आपको देते हैं,
तो जिसकी आर एफ वैल्यू जिससे मैच हो जाएगी आपने उसी का करना है. देन देयर आर सर्टेन क्वेश्चंस. इफ द अमाइनो एसिड स्पॉट अप्लाइड डिसअपीयर फ्रॉम द क्रोमेटोग्राम आफ्टर द ड्राइंग इन द ओवन और ऑल आर एफ वैल्यू आर द सेम, व्हाट डज इट इंडिकेट. अगर इस तरह की कंडीशन है कि इफ अमाइनो एसिड डज नॉट अपेयर इन द क्रोमेटोग्राम एट ऑल, इट मीन्स कि दे हैव क्रॉस द फिल्टर पेपर अलॉन्ग द सॉल्वेंट सिस्टम. यू डोंट रिमूव द सॉल्वेंट एंड ड्यू टू दिस दे आर नॉट रिमेनिंग ऑन द सॉल्वेंट सिस्टम एंड लीव द फिल्टर पेपर. द अदर थिंग इज दैट इफ द सॉल्वेंट सिस्टम इज नॉट अ प्रॉपर वन एंड यू यूज द सॉल्वेंट इन विच ऑल थ्री हैज द सेम सॉल्युबिलिटी, देन इन द सेम कंडीशन दे विल ऑल्सो अगेन लीव द स्टेशनरी फेज विद द सेम एफिनिटी. सो वी विल चूज द सूटेबल सॉल्वेंट सिस्टम इन विच देयर सॉल्युबिलिटी विल बी डिफरेंट एज कम्पेयर टू ईच अदर. द सॉल्वेंट सिस्टम, वॉट इज द रेशियो ऑफ द सॉल्वेंट यूज इन द करेंट सिचुएशन इज द एन ब्यूटानॉल. And N-butanol is the solvent system which used along with the distilled water in the ratio of 4:5 along with the insertion of the acetic acid. The total value is the acetic acid, N-butanol and distilled water in the ratio of 1:4:5. So its polarity is, it is more non-polar as compared to the distilled water. It contains 50% distilled water, you can say. What is the percentage of anhydrin used in this experiment? The percentage of the anhydrin used in this experiment is the 2%. You have to draw the structures of the phenylalanine and glycine. You can do your work in your manual from page number 41, page number 39, 40 and 41. So, aap is manual kaam complete kar sakte hain. But make sure abhi aap pencil se kaam karenge. फेयर काम नहीं करेंगे. हो सकता है कि बाद में लेक्चर हो, अगर लेक्चर नहीं होते तो फिर आपका ये काम फाइनल हो जाएगा. ठीक है, तो कंप्लीट योर मैनुअल और उसमें आपने यू हैव टू ड्रॉ दी स्ट्रक्चर्स ऑफ एनिलीन, फिनाइलएलानिन एंड ग्लाइसिन एज वेल. आपने अपने मैनुअल के अंदर इनकी कैरेक्टरिस्टिक भी लिखनी है जो कि प्रीवियस लेक्चर्स में थी, और उस लेक्चर को देखते आपने एनिलीन, फिनाइलएलानिन और ग्लाइसिन तीनों की जो है वो आपने कैरेक्टरिस्टिक भी लिखनी है. यू हैव टू ड्रॉ दियर स्ट्रक्चर एज वेल. जो भी आपको क्वेश्चन हो वो गूगल क्लास पे आप जो है वो राइटअप में कर लिख दें या कमेंट्स में लिख दीजिए. कमेंट्स शायद आप लोग कर सकते हैं, मैं उसमें करना चाह रही थी तो कमेंट्स मेरे पास नहीं आ रहे थे. लेकिन तो आप गूगल क्लास में कमेंट्स कर दें या फिर आप वीडियो के उसमें जाकर वीडियो में कमेंट्स कर दें. ठीक है, ये वीडियो बेसिकली मैंने आपके लिए क्लास जो लैब है उसके लिए बनाई है.